दोस्तों आज हम होम रो की बात करेंगे। होम रो इसे बोलते हैं ASDFGHJKL सेमीकोलन एंड एपोस्ट्रोफी। ठीक है दोस्त, हमारा जो पोजीशन होता है इस तरह होता है ASDF, और ये जो उंगली है मेरा, ये जो उंगली है, ये उंगली दो अल्फ़ाबेट को प्रेस करेगा, एक F दूसरा G। ठीक, और इधर से हमारा ये शुरू होता है, ये सेमीकोलन LKJ, और ये जो उंगली है फिर अगेन इसी उंगली की तरह ये भी है, J इससे भी प्रेस होगा और S से भी प्रेस होगा, G भी प्रेस होगा, F भी प्रेस होगा और G भी प्रेस होगा। ठीक है, तो होम रो देखिए, A स्पेस बार, S स्पेस बार, D स्पेस बार, F स्पेस बार, G स्पेस बार। उसके बाद देखिए ये वाली ये उंगली लिटिल फिंगर, सेमीकोलन स्पेस बार, उसके बाद ये L स्पेस बार, K स्पेस बार, J स्पेस बार, S स्पेस बार। ओके, अगेन A स्पेस बार, S स्पेस बार, D स्पेस बार, F स्पेस बार, G स्पेस बार, इससे सेमीकोलन स्पेस बार, L स्पेस बार, K स्पेस बार, J स्पेस बार एंड H स्पेस बार। हमारा जो रेस्टिंग पोजीशन, हम कहीं भी हम इसको जो है प्रेस करेंगे, वापस हम यहीं पे आ जाएंगे अपना होम रो। ये हमारा होम रो, जैसे कि हम कहीं काम करने जाते हैं तो वापस कहाँ जाते हैं, घर ही आते हैं ना, तो उसी तरह यहाँ पे है हमारा रेस्टिंग पोजीशन, यहीं पे है। हम कहीं भी प्रेस करेंगे वापस हमको यहीं पे आना है। ये हमारा होम रो है। ठीक है, ये हमारा होम रो, ये हमारा अपर और ये हमारा लोअर रो। अपर रो, होम रो एंड लोअर रो, और बाकी सब चीज़ें टैब है, कैप्स लॉक है, शिफ्ट है, फिर कंट्रोल है, ये विंडो है, ऑल्ट है, शिफ्ट है। शिफ्ट का तो बहुत काम आता है। हाँ, तो ये हमारा होम रो का काम हो गया। और ये हमारा होम रो, कुछ वर्ड दूंगा जिससे कि आप प्रैक्टिस करके होम रो को आप डेवलप कर सकते हैं। मतलब कि हमारा जो उंगली है ये धीरे धीरे यहाँ पे होगा ASDF स्पेस बार, सेमीकोलन LKJ स्पेस बार, ASDFG स्पेस बार, सेमीकोलन LKJH स्पेस बार, A स्पेस बार, S स्पेस बार, D स्पेस बार, F स्पेस बार, G स्पेस बार, सेमीकोलन स्पेस बार, L स्पेस बार, K स्पेस बार, J स्पेस बार, H स्पेस बार। ठीक, हमारे लिए आज इतना ही होम रो, और बाकी की वर्ड हम आपको प्रोवाइड करते हैं।